हेलो व्यूवर्स, आज मैं चिकन फ्राई करने वाली हूँ बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो बोनलेस चिकन लिया है, अच्छे से धो के रखी हूँ। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दीजिएगा और 1 चम्मच मैंने तंदूरी चिकन फ्राई मसाला डाल रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप चिकन 65 मसाला भी डाल सकते हैं, 1 चम्मच डाल दीजिएगा। और आधा छोटा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर करके रखा है मैंने, वो डाल दिया। मतलब आधा चम्मच जीरा ले लीजिए और आधा चम्मच काली मिर्च ले लीजिए और दोनों को पाउडर कर लीजिएगा। और आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक डाल देंगे या टेस्ट के अनुसार भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर आधा चम्मच, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और 1 बड़ा चम्मच कोतमीर बारीक कट करके रखी हूँ मैं, वो डाल दीजिएगा। और 1 कटोरी दही डाल दीजिएगा। अब सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब सभी को अच्छे से मिक्स करके हम 1 घंटे के लिए रेस्ट देंगे। इसे 1 घंटे के लिए रख देंगे हम, फ्रिज में रख दीजिएगा आप। अब देखिए 1 घंटा हो चुका है, हम फ्रिज से निकाल चुके हैं। तो आप ये रूम टेम्परेचर में आप 10 से 15 मिनट रख लीजिएगा। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अभी 2 अंडा लिया मैंने, इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके रखी हूँ। और मैदा ले लीजिएगा आप कोटिंग के लिए। अब इसमें चिकन का पीस ले लेंगे हम और फर्स्ट हम अंडे में डाल देंगे, अच्छे से इसे मिक्स कोटिंग दे देंगे और फिर हम मैदा में डाल देंगे और इसे इस तरह से कोटिंग दे देंगे। यही प्रोसीजर हम और एक बार रिपीट करना है। फिर से हम अंडे में डालेंगे, अच्छे से दोनों अच्छे से कोटिंग दे देंगे और फिर से हम इसे मैदे में डालना है। अब देखिए मैं अच्छे से मैंने डाल चुकी हूँ। अगर आपके पास स्पून से नहीं जम रहा तो आप हाथों से भी कर सकते हैं। अभी एक कढ़ाई में तेल अच्छे से गर्म कर लीजिएगा और फिर गैस लो करके हम इसे डाल देंगे एक एक करके पीस। इस तरह से हम एक ही डाल देंगे। अब देखिए मैंने डाल चुकी हूँ। अभी गैस धीमी आंच में रख लीजिएगा और इसे अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन करने तक आप डीप फ्राई कर लीजिएगा। देखिएगा कलर एक साइड में चेंज हो चुका है थोड़ा। अब इसे हम टर्न कर देंगे। इस तरह से हम दोनों साइड से पका लेंगे चिकन को अच्छे से। अगर आप गैस फास्ट रखेंगे तो जल जाएगा और चिकन अंदर पका नहीं रहेगा, तो धीमी आंच पे रखिएगा। अब देखिए रेडी हो गया हमारा चिकन फ्राई। चलिए एक बाउल में से हम निकाल देते हैं। अब देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा चिकन फ्राई रेडी हो गया। अच्छे से क्रिस्पी लगेगा और टेस्टी भी बहुत बढ़िया लगेगा और जूसी भी लगेगा। आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।